अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तबसो और इस वक्त मैं मौजूद हूं चीन के जनूब मगरबी शहर चोंगचिंग में। आप सब जानते हैं कि चीन ने रेलवे के शूबे में काफ़ी तरक्की की है। आपको जो ज़्यादा जो खुले मैदान में ये जो गुजरने वाली ट्रेन को नज़र आ रही है, तो क्या आपने पहले कभी इमारतों से गुजरने वाली ट्रेन को नज़र आया है? आप हमारे लाइव के साथ देख रहे हैं जो इसी शहर चोंगचिंग में एक लाइट रेल है जो इमारतों से गुजर रही है। आप देखिए, ये लाइट रेल है जिनके बाहरी शहर चोंगचिंग में वाक़ है और ये जो मकामी डिज़ाइनर ने चोंगचिंग के जुग़राफ़ियाई ख़ुसूसियत के मुताबिक डिज़ाइन की है। और क्योंकि चीन के जनूब मगरबी शहर चोंगचिंग के तीनों इतराफ़ पर जो बुलंद पहाड़ मौजूद हैं, इसी वजह से जो यहाँ से गुजरने वाली सड़क है या रेलवे है जो इतना हमवार नहीं है, फिर भी ये जो डिज़ाइनर ने यहाँ के जुग़राफ़ियाई ख़ुसूसियत के मुताबिक डिज़ाइन किया है। और मकामी लोगों ने ये जो लाइट रेल के ज़रिए जो सारे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम से बहुत से फ़ायदा उठाते हैं और लोग जो इस जो रेलवे के ज़रिए जो बाहर को काफ़ी ज़्यादा सहूलियात मिलते हैं। और आप भी देख सकते हैं कि जो सामने जो हमारे पास है काफ़ी ज़्यादा लोग मौजूद हैं। उनकी यहाँ मौजूदगी की वजह तो ये इमारतों से गुजरने वाली ट्रेन है, वो यहाँ वीडियो बना रहे हैं और तस्वीर खींच रहे हैं और जो सोशल मीडिया पर भी पोस्ट कर रहे हैं। आपको नज़र आ रही है ये ट्रेन इमारतों से गुजर रही है और ये जो रेलवे के आसपास सारे इमारतें में जो मकामी लोग रहते हैं, मतलब है कि ये सारे जो रिहाइश गाह हैं। थोड़ी देर के बाद ये ट्रेन निकल रही है और ये जगह है जो आजकल चीन के सोशल मीडिया पर जो काफ़ी ज़्यादा मकबूल है और बहुत वायरल है। और ये जो लोग अगर चोंगचिंग का दौरा कर रहे हैं, ये जगह देखना और यहाँ आना तो लाजमी समझता है। हम ज़रा इंतज़ार कीजिए और थोड़ी देर के बाद ये जो लाइट रेल है इस इमारतों से निकल रही है। और पहले हमने जो फेसबुक पेज पे हमारे दोस्तों से कुछ पैगामात भी वसूल हो रही है जिन्होंने जो पहले चोंगचिंग का दौरा किया था, तो उन्होंने भी जो इस जगह को देखी है। और फिर हम फेसबुक लाइव पे आपको दिखाएंगे कि ये ट्रेन किस तरह जो इमारतों के दरमियान से गुजर रही है। आप देखिए, अभी हमने देखी है कि इमारतों से पोस्ट पेश करेंगे, तो पुलिस हमारे साथ रखिए और जो आप देखना चाहते हैं तो बेशक तबसरे में कमेंट्स में कर सकते हैं।